देखो ये बेबी कहाँ, ओ बेबी गिर गया, बेबी को गिर गया। चलो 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 बेबी को उठाते हैं और बेबी को रखते हैं। चलो चलो बेबी चलाते हैं, बेबी कहीं घूम रहा है। ओ देखो डन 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 डन। ओ ये देखो ये क्या है, उड़ी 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 उड़ी, ये देखो ये तो हाथी है, हाथी। ये हाथी क्या कर रहा है, हाथी ने तो बकरी को पकड़ लिया, बकरी को पकड़ा है हाथी ने। ओ चलो चलो बेबी को, बेबी क्या करें अब हम लोग, क्या करें, हाथी को बचाना है हमको। चलो चलो हाथी को बचाते हैं, चलो चलो। अरे अरे छोड़ी छोड़ी छोड़ी, अरे हाथी को नहीं बचाना है, तो बकरी को बचाना है, बकरी को, ये बकरी को बचाना है। चलो चलो इस बेबी से, ये देखो टकला बेबी है, टकला बेबी, टकला बेबी से चलो हम गन लेते हैं। ये टकला बेबी हमें अपना गन दे दो और हमें हाथी को जल्दी से मारना है और बकरी को बचाना है, ठीक है। चलो बेबी हम गन ले जाते हैं, ओके ओके। चलो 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 हाथी को मारते हैं आप। 1 2 3 4 स्टार्ट। ओ हाथी पड़ गया। चलो चलो अब बकरी को बचाते हैं। बकरी हमारी खड़ी हो गई है। ओ बकरी को चोट लगी है, बकरी को तो यहाँ पर पेट में चोट लग गई यहाँ पर। चलो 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 अब बकरी को सही करते हैं, इसके लिए एक एम्बुलेंस लाते हैं। चलो चलो ये देखो एम्बुलेंस। और ये देखो बकरी को इसमें रख देते हैं। बकरी अब आप इसमें बैठ जाओ और आपको एम्बुलेंस से हॉस्पिटल छोड़ आते हैं। चलो चलो